गुड मॉर्निंग, आई एम अनिल अग्रवाल, फॉर्मर चीफ मैनेजर पंजाब नेशनल बैंक. सो इन दिस वीडियो वी विल कवर अनदर एस्पेक्ट दैट इज कॉल्ड रिस्क मैनेजमेंट. सो इन बैंकिंग, सिंस वी आर डीलिंग विथ फाइनेंस, देर आर वेरियस टाइप ऑफ रिस्क एंड दीज कैन बी नेम्ड एज ऑपरेशनल रिस्क, इंटरेस्ट रेट रिस्क, क्रेडिट डिफॉल्ट रिस्क, मार्केट रिस्क, लिक्विडिटी रिस्क, reputational risk or systematic risk. Now, why the risk arises? These risks may arise on account of any regulatory change. Some guidelines are changed, risk comes. There can be risk due to asset quality deterioration. That means the account that was performing, it turns into non-performing due to any reason. Then additional capital requirement risk. Then there can be risk arising out of funding, from which source bank will get the funds, whether it will be able to raise through IPO or government will provide the funding or through debts they have to do this. So these are various risk. So how it is being managed and how it is measured. Risk means future uncertainty about deviation from expected earning or expected income. Meaning whereby, say bank has given a loan, it is expecting that interest will come in. But if the person defaults, this income will vanish. Say interest rate will fall, the income level will come down. So these are the risks when we are dealing in operating in a market, because we are not certain about the future events. So bank measures it. So they have various mechanisms through which it is measured and then it is managed. So how it is managed? First is by raising the capital. So make capital more and more, so the financial strength of absorbing the losses increases. Second is pricing the product, means the interest rate or the charges on various services are redesigned in such a fashion that bank is able to have more operating income. And higher is the income, higher will be the net profit and higher will be the retained profit. So this way they manage it. And third is expanding the revenue stream, means they may go for some agency arrangement, they may take some third party products or some other activities, they may expand their activities, they may open more branches, they may close down some of the branches where profit is not coming, they may integrate the branches. So expanding the revenue stream means either increasing the revenue or reducing the cost, so that profitability comes. And more and more capital bank can build over the period of time, that will give strength to manage the risk in future. So operational risk is arising out of what? Day-to-day operation. Say a person opens an account, he commits a fraud, it is operational risk. A person takes a loan, he commits a fraud, it is operational risk. Or some of the employees may commit some errors, it is an operational risk. Interest rate risk. Interest rate increase and decrease also affect the treasury income. Banks have invested money. Say the value of those investments goes down due to increase in interest rate or decrease in interest rate. So this is the interest rate risk. Then credit default risk. Credit default risk means the customer does not pay the money. He takes the money and does not repay the money. So it is a default. So default risk is always there. Then market risk. Market risk depends upon some changes has happened in market. Say now suddenly crude prices are increasing. Last year crude prices were falling. So the moment crude prices goes up, it has an inflationary trend. It will affect the entire market. Ultimately affect the banking also. Liquidity risk. People are not saving. So the saving growth has come down drastically in first quarter.
as compared to last quarter. In one quarter last year, there was a total deposit rise of 4 lakh crore. This year, it is only 2 lakh crore. So, it will have impact on liquidity when money is not flowing into the system. It may have less money, then this is a liquidity risk. Reputational risk. Sometimes some undue incident happen in a country or in an organization. It affects the reputation. So these are so many risks and these are being managed by the bank. So in this channel, there are so many videos on banking, financial and economic awareness. Watch these videos. Be knowledgeable. Watch at least 10 to 15 videos per day. The link is available in description. Watch these videos. For current affair, I have given you a very good source. Click the link. You will end up on an app. Download the app. Take current year plan. Apply coupon code AA03. You will get 10% discount and access to lot of current affair. Then to maintain good health, I have given you a playlist. Watch these videos and stay healthy. God bless you all. Ab yahi baatein hum Hindi mein karenge. Risk management. Ye ek bahut hi mahatvapurna kshetra hai banking ka. Risk kya hai? Risk hai aane wale waqt ki uncertainty. Kiske bare mein? Deviation from expected earning. Jo hone wali aamdani ka humne anumaan lagaya hai. Agar usse उसमें परिवर्तन आ जाता है या आने वाले दिनों में कुछ ऐसे इवेंट हो जाते हैं जो आज हम पास्टुलेट नहीं कर पा रहे, जो हम सोच नहीं पा रहे, इसको हम रिस्क बोलते हैं। तो जब हम फाइनेंशियल वर्ल्ड में काम करते हैं तो हम हमेशा एक रिस्क एनवायरनमेंट में काम करते हैं। तो हमें बैंकिंग करनी भी है और रिस्क भी है, तो हम क्या करते हैं, इसको हम मेजर करते हैं, इसको हम मैनेज करते हैं। तो मेजर करने के कई मैकेनिज्म्स हैं बैंक्स जिसके द्वारा उसको मेजर करते हैं और मेजर करने के बाद मैनेज करते हैं। रिस्क कौन कौन से हैं बैंक को? पहला है ऑपरेशनल रिस्क, दूसरा है इंटरेस्ट रेट रिस्क, तीसरा है क्रेडिट डिफॉल्ट रिस्क, चौथा है मार्केट रिस्क, पांचवा है लिक्विडिटी रिस्क और फिर है सिस्टमेटिक रिस्क। अब ये जो रिस्क हैं ये कहाँ से आए? एसेट क्वालिटी रिटेलिएशन से ये रिस्क आ सकता है। मीन्स हमने लोन दिया, परफॉर्मिंग था, नॉन परफॉर्मिंग हो गया, हमें एडिशनल कैपिटल चाहिए बैंक के लिए, मार्केट कंडीशंस कंड्यूसिव नहीं है, कैसे रेज करें, गवर्नमेंट कैपिटल देगी कि नहीं देगी, बाजार से मिलेगा कि नहीं मिलेगा। फिर ऑपरेशनल रिस्क, ऑपरेशनल रिस्क के अंदर अब एम्प्लाइज काम कर रहे हैं, किसी से गलती हो गई या किसी ने फ्रॉड कर दिया डिपॉजिट अकाउंट में या किसी ने फ्रॉड कर दिया लोन अकाउंट के अंदर, ऑपरेशनल रिस्क है। तो इन सब रिस्क को बैंक को मैनेज करना है। कई बार क्रेडिट ग्रोथ लो है, क्रेडिट ग्रोथ लो का मतलब है इनकम कम बढ़ेगी, ये भी एक रिस्क है। तो ऑपरेशनल रिस्क का मतलब है वो रिस्क जो डे टू डे ऑपरेशन से आ सकता है। इंटरेस्ट रेट रिस्क ये है कि इंटरेस्ट रेट्स बढ़ जाएंगे घट जाएंगे, उससे जो हमारी इन्वेस्टमेंट्स हैं उसकी प्राइसिंग अफेक्ट हो सकती है। क्रेडिट डिफॉल्ट रिस्क वो है कि हमने लोन दिया और वो वापस नहीं किया दूसरे व्यक्ति ने, ये हमारा क्रेडिट डिफॉल्ट होने का रिस्क है। मार्केट रिस्क क्या है कि मार्केट की कंडीशंस अंडर गो चेंज हो जाए, जैसे मान लीजिए क्रूड की प्राइस बढ़नी शुरू हो गई, तो इंडिया के अंदर नेचुरल है क्रूड प्राइस बहुत ज़्यादा इफेक्ट डालती है हर चीज़ के ऊपर। पेट्रोल की प्राइस बढ़ गई, डीजल की प्राइस बढ़ गई, लोगों की अफोर्डेबिलिटी अफेक्ट हो गई, सेविंग्स कट जाएंगी, कंट्री से आउटफ्लो ऑफ फॉरेन करेंसी बढ़ जाएगा क्योंकि मोस्ट ऑफ द क्रूड हम इम्पोर्ट करते हैं, तो इस सब का असर होगा। लिक्विडिटी रिस्क, लिक्विडिटी रिस्क ये है कि मार्केट में कितना फंड्स अवेलेबल है, आसानी से अवेलेबल है। अब आप देखेंगे इस साल लिक्विडिटी टाइट होती चली जा रही है, क्यों? क्योंकि लोगों ने सेविंग घटा दी है। लास्ट ईयर पहले क्वार्टर में 4 लाख करोड़ का डिपॉजिट इंक्रीज हुआ था अप्रैल से लेकर जून के बीच, इस साल अभी तक पहले क्वार्टर में सिर्फ 2 लाख करोड़ की सेविंग बढ़ी है, तो आधी रह गई है। मतलब क्रेडिट, मतलब सेविंग बढ़ रही है पर जो उसकी ग्रोथ परसेंटेज है वो आधी रह गई है। ये सीरियस चीज़ है क्योंकि क्रेडिट रिक्वायरमेंट यदि आ जाती है और उस रफ्तार से डिपॉजिट नहीं बढ़ते हैं तो लिक्विडिटी टाइट हो जाएगी और यहाँ से इंटरेस्ट रेट बढ़ने शुरू हो जाएंगे। तो इसके लिए बैंक्स क्या करते हैं? अब आपको पता लग गया, मेजर कर लिया, तो मैनेज करने के लिए बैंक क्या करते हैं? पहली चीज़ है कैपिटल को बढ़ाते हैं। कैपिटल एक आपके लिए
इस शॉक को एब्जॉर्ब करने का मेथड है। अगर आपके पास पैसा है और सामने से लॉस आ गया तो आप उसको एब्जॉर्ब कर पाएंगे, तो वो अपनी कैपिटल को रेस करते हैं, अपने जो प्रोडक्ट है उसकी प्राइसिंग को रीफिक्स करते हैं। मीन्स कुछ प्रोडक्ट्स को महंगा कर सकते हैं, कुछ चीज़ों पे कमीशन बढ़ा सकते हैं, कुछ चीज़ों के रेट बढ़ा सकते हैं ताकि आमदनी ज़्यादा आए, क्योंकि आमदनी होगी तो वहीं से रिटेन कैपिटल मिलेगी। फिर रेवेन्यू स्ट्रीम को बढ़ाना, रेवेन्यू स्ट्रीम मीन्स जिन जिन चीज़ों से आमदनी आ रही है उसके अलावा कुछ और एक्टिविटीज़ को स्टार्ट करना, थर्ड पार्टी प्रोडक्ट्स को बेचना, कुछ ब्रांचेस को खोलना, कुछ ब्रांचेस, फिर कॉस्ट कटिंग भी इसका एक तरीका हो सकता है। कुछ ब्रांचेस को बंद कर देना जहाँ से प्रॉफिट नहीं आ रहा, कुछ ब्रांचेस को मर्ज कर देना ताकि वहाँ से ऑपरेशनल कॉस्ट बच जाए, कुछ फैसिलिटीज़ भी कई बार बैंक फॉर सम टाइम स्टॉप कर लेते हैं इसको करने के लिए। तो इस तरीके से तरीकों से हम इसको मैनेज करते हैं। तो रिस्क मैनेजमेंट का मतलब है पहले रिस्क को मेज़र करना, फिर उसको मैनेज करना, और मैनेज करने के लिए वेरियस मेथड्स बैंक इस्तेमाल करता रहता है। अब इस चैनल पे बहुत सारे बैंकिंग, फाइनेंस और इकोनॉमिक्स के वीडियोस हैं, 10 से 15 वीडियो रोज के देखिए। प्लेलिस्ट के लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया, इससे आपकी नॉलेज बहुत अच्छी हो जाएगी। करंट अफेयर के लिए भी मैंने अच्छा सोर्स दे दिया, उसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया, इस लिंक को क्लिक करिए। इस लिंक को क्लिक करने के बाद आप इस साल का प्लान ले लीजिए, कूपन कोड AA03 यूज़ कर लीजिए, 10% आपको ऑफ मिल गया, और फिर आप करंट अफेयर की तैयारी करिए। कैसे अच्छी सेहत मेंटेन करें, इसके लिए भी मैंने आपको वीडियोस की प्लेलिस्ट दी है, इन वीडियोस को देखिए और हेल्दी रहिए। गॉड ब्लेस यू ऑल।